बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप दैट यू एंड योर फैमिली आर फाइन एंड एंजॉयिंग गुड हेल्थ। डियर स्टूडेंट्स, अटेंड योर वर्चुअल क्लासेस एंड डू योर होमवर्क रेगुलरली। नाउ लेट्स मूव टुवर्ड टुडेज क्लास। नाउ माय डियर स्टूडेंट्स, गेट योर social studies book. Dear students, in our previous class we have started unit number 1. We have also completed the reading of unit number 1 and the exercise of unit number 1. I hope that you have completed your previous work. Today we are going to start unit number 2. So students, open unit number 2, and unit number 2 is on your page number 6. Okay, my country Pakistan, mineral wealth. As the name shows, this chapter is related to which topic? Mineral wealth. Okay, that's this unit. My country, Pakistan, mineral wealth. Pakistan is a country rich in a variety of natural resources. तो अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को natural resources से माला माल किया है। It has oil and gas reserves, many kind of minerals and gemstones which are mined in Balochistan, Khyber Pakhtunkhwa, Sindh, parts of Punjab. Recently, Pakistan is fortunate to have discovered shale gas and oil on its soil, which will meet its energy requirement in the future. डियर स्टूडेंट्स, पाकिस्तान में एनर्जी के बहुत ज़्यादा ज़खायर हैं, स्पेशली ऑयल और गैस के हवाले से। अगर हम बलोचिस्तान की बात करें, केपीके की बात करें, सिंध की बात करें और कुछ पार्ट्स ऑफ पंजाब, तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने हमें मिनरल से माला माल किया है और अब तो शेल गैस ऑयल को भी इस दफ़ा डिस्कवर्ड किया गया है, उस पर काम किया जा रहा है और विच विल मीट्स इट्स एनर्जी रिक्वायरमेंट्स इन द फ्यूचर, और फ्यूचर में हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को ये फुलफिल करेगा। इन एडिशन, पाकिस्तान्स क्लाइमेट हैज ग्रेट पोटेंशियल टू एक्सट्रैक्ट पावर एंड एनर्जी फ्रॉम सोलर एंड विंड टेक्नोलॉजी फॉर इट्स डोमेस्टिकल एंड इंडस्ट्रियल यूज। अब क्या है कि इसके अलावा पाकिस्तान का जो क्लाइमेट है, द क्लाइमेट ऑफ पाकिस्तान हैज़ ए ग्रेट पोटेंशियल, इसमें इतनी ताकत है और इतनी पावर इतना है कि हम एनर्जी को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं फ्रॉम विच पार्ट, फ्रॉम द सोलर एनर्जी एंड फ्रॉम द यूज ऑफ विंड टेक्नोलॉजी। आपको पता है सोलर एनर्जी से भी इलेक्ट्रिसिटी वगैरह हमारी एनर्जी रिसोर्सेज को बनाया जाता है फॉर द डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रियल यूज। फॉर विच पर्पज? फॉर डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रियल यूज। Now let's move towards the next paragraph. The Pakistan Mineral Development Corporation. Dear student, Pakistan P Mineral M Development D Corporation C PMDC is a semi-government against which deals with many mineral exploration and makes report on technical and economic aspects of mining resource minerals. PMDC is attached to the Ministry of Petroleum and Natural Resources. ये स्टूडेंट, PMDC का क्या काम है? ये सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि मिनरल एक्सप्लोरेशन एंड मिनरल्स के बारे में रिपोर्ट्स तैयार करती है ऑन टेक्निकल एंड इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स ऑफ माइनर, ठीक है। और PMDC का क्या करती है? ये अटैच्ड है विद द मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम एंड नेचुरल रिसोर्सेज। Let's move toward the next page, page number 7. Here is page number 7 and beautiful picture. See, kis cheez ki tasveerein hain? These are your minerals and stones. Gemstones, this is ruby, marble, emerald. Let's know about the minerals as energy resources. Okay, minerals ores such as coal, salt, gypsum, lime, marble, granite and copper are mined at various location in Pakistan, in country. हमारे मुल्क में मुख्तलिफ जगहों पर इस तरह की ये चीज़ें माइन की जाती हैं, जैसे लाइक कोल, कोयला,
rock salt, gypsum, limestones, marble, etc. Let's know about gemstones. What are gemstones? There is also a wealth of precious and semi-precious stones such as emerald, ruby, aquamarine, topaz, quartz, lapis lazuli, and the garnet that are found in the northern mountains. Gold deposits have also been discovered at Riku Dik in Balochistan. Dear students, अगर हम वेल्थ की बात की जाए, अगर हमारे पास प्रेशियस स्टोन्स जो बहुत ज़्यादा कीमती स्टोन्स होते हैं और सेमी प्रेशियस स्टोन्स, इनकी बात की जाए, अगर इनमें एग्जांपल ली जाए तो आपको पता है प्रेशियस स्टोन्स में क्या आता है। प्रेशियस स्टोन्स में रूबी आती है, एमराल्ड आता है, एक्वामेरीन। इसके अलावा गोल्ड की बात की जाए, वो भी हमारे जेम स्टोन्स में आता है। तो पाकिस्तान में ये सब कुछ मौजूद है। इसके अलावा गोल्ड डिपॉजिट्स को भी डिस्कवर्ड किया गया एट विच सिटी, एट रिको दिक इन बलोचिस्तान। बलोचिस्तान में इसके दखाइर्स को भी डिस्कवर किया गया है। जेमस्टोन्स आर माइन इन केपीके, कैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान एंड बलोचिस्तान। कहाँ कहाँ माइन किया जाता है जेमस्टोन्स को? केपीके में, रिमेंबर दिस, अंडरलाइन दिस कॉन्सेप्ट, कैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान एंड बलोचिस्तान। इमरल्ड को कहाँ पे किया जाता है, ये कहाँ पे पाया जाता है? इमरल्ड माइंस इन सवात वैली आर फेमस एंड कंट्रीब्यूशन टू द लार्ज पार्ट ऑफ द वर्ल्ड प्रोडक्शन एंड यूज ऑफ जेमस्टोन। ये पूरी दुनिया में भी ये हिस्सा डालता है कि जो हमारे पाकिस्तान में इमरल्ड को सवात वैली में माइन किया जाता है, निकाला जाता है। लेट्स मूव टूवर्ड द नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 8। नाउ ओपन पेज नंबर 8 इन फ्रंट ऑफ यू। मैप ऑफ पाकिस्तान शोइंग द मेन एरियाज ऑफ मिनरल्स एंड जेमस्टोन रिसोर्सेज। डियर स्टूडेंट, इन फ्रंट ऑफ यू हियर इज मैप पाकिस्तान एंड दिस शोज द फ्रंट एरिया, दोज एरियाज वेयर मिनरल्स आर माइंड। लुक एट द नॉन मेटेलिक मिनरल। किसी भी मैप को रीड आउट करने से पहले उसके कीवर्ड्स, कीज को देख लेना चाहिए कि वो कीज किस किस के लिए यूज हो रही हैं। जस्ट लाइक अगर यहाँ पे हम देखें, ये पायराइट के लिए ब्लू कलर का है। इसके अलावा जेमस्टोन्स हैं, फ्यूल रिसोर्सेज इसके अंदर बताए गए हैं। अगर जेमस्टोन्स की बात करें तो रूबी के लिए रेड कलर का निशान, टोपाज के लिए येलो, मार्ग्रेनाइट के लिए, इस तरह ये सारे कीज हैं, ये आपको दिखाए गए हैं। इसके अलावा ये सब कीज हैं और ऑल कीज आर ड्रॉन इन दिस मैप, लुक एट हेयर। और ये आपको बताता है ये कहाँ कहाँ पाकिस्तान में मौजूद है। जस्ट लाइक अगर हम बलूचिस्तान में माइंस को देखें तो कितने ज़्यादा हमारे मिनरल्स और माइंस, सॉरी हमारी मिनरल्स जस्ट लाइक जेमस्टोन्स एंड फ्यूल रिसोर्सेज मौजूद हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, लुक एट द पिक्चर ऑफ गैस, हेयर इज गैस। ओके, अगर हम गैस को देखें तो ये सिंबल है। अगर हम कोल के देखें तो ब्लैक कलर का एक डॉट सा यूज़ किया जाता है, जस्ट लाइक दिस वन, दिस इज कोल। और ये बलूचिस्तान है एंड ऑल द सिंबल्स, इसको आप आराम से बैठ के देखिएगा। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग मैप है दैट शोज द मिनरल्स एंड माइनिंग इन पाकिस्तान। लुक एट द एरिया ऑफ केपीके, कितना ज़्यादा केपीके में माइंस मौजूद हैं। इसके अलावा सम पार्ट्स ऑफ पंजाब जस्ट लाइक दिस वन एंड दिस एरिया एंड जम्मू कश्मीर एंड गिलगित बल्तिस्तान, लुक एट हेयर। ओके, लेट्स मूव टूवर्ड द नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 9। नाउ आई एम ऑन योर पेज नंबर 9, ओपन पेज नंबर 9 इन फ्रंट ऑफ यू। ऑयल एंड गैस, दिस इज अबाउट ऑयल एंड गैस। गैस हम सब यूज़ करते हैं, ऑयल को भी हम यूज़ करते हैं इन द डिफरेंट फॉर्म, जस्ट लाइक पेट्रोल, डीजल एंड मिट्टी का तेल भी हम यूज़ करते हैं। इसके अलावा और भी मुख्तलिफ तरह के ऑयल के दखाइर हैं जिनको हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। गैस भी दो तरह की गैस होती है, एक कंप्रेस्ड गैस होती है, नेचुरल कंप्रेस्ड गैस जो कि सुई नॉर्दर्न एरियाज में डिस्कवर्ड हुई, वो हमारे घर में चूल्हा जलाने के काम आती है। इसके अलावा आपको पता है गाड़ियों में भी ये फ्यूल ऑन यूज़ होता है। ओके, लेट्स रीड दिस टू पैराग्राफ। अकॉर्डिंग टू यूनाइटेड स्टेट्स एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन EIA, पाकिस्तान में है ओवर 9 बिलियन बैरल्स ऑफ पेट्रोलियम ऑयल एंड 105 ट्रिलियन क्यूबिक इन शेल ऑयल एंड नेचुरल गैस रिजर्व।
क्या पाकिस्तान के अंदर 9 बिलियन बैरल्स ऑफ पेट्रोलियम मौजूद है और 105 ट्रिलियन क्यूबिक फीट शेल ऑयल मौजूद है? ओके, अकॉर्डिंग टू द स्टैटिस्टिकल रिव्यू ऑफ वर्ल्ड एनर्जी 2016, एट द एंड ऑफ 2015 पाकिस्तान हैड द फॉलोइंग प्रूफ रिजर्व्स ऑफ फ्यूल। पाकिस्तान के पास ये सारा कुछ फ्यूल था, क्या था? 0.5 ट्रिलियन क्यूबिक मीटर ऑफ नेचुरल गैस, 2.07 बिलियन टन्स ऑफ कोल, सब टिम्यूनस एंड लेबनाइट। 0.5 ट्रिलियन जो था ट्रिलियन क्यूबिक मीटर ऑयल था, नेचुरल गैस था, और 2.07 बिलियन क्या था? कोल था। तो डियर स्टूडेंट्स, नोट ऑल दिस स्टैटिस्टिक्स कैलकुलेशन, स्टैटिस्टिकल कैलकुलेशन के पाकिस्तान में ये सब कुछ मौजूद था। द ऑयल एंड गैस डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड, ऑयल एंड गैस डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड OGDCL पाकिस्तान इस्लामाबाद में इनका दफ्तर भी मौजूद है, इज द नेशनल ऑयल एंड गैस कंपनी। ये नेशनल ऑयल गैस कंपनी है। किस कब सेटअप हुई? सेटअप इन 1961 बाय द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। व्हाट इज द पर्पस ऑफ OGDCL? इट्स पर्पस इज टू एक्सप्लोर, ड्रिल, रिफाइन एंड सेल ऑयल एंड गैस इन पाकिस्तान। क्या क्या पर्पस है इसका? एक्सप्लोर करना, दरियाफ्त करना कि पाकिस्तान के किन एरियाज में गैस के ज़खायर मौजूद हैं। आफ्टर दैट उनको ड्रिल करना, रिफाइन करना, उनको प्योरीफाई करना, उनको चेक करना एंड सेल, और फिर बेचना ऑयल एंड गैस इन पाकिस्तान। इट हैज अ हाई लिस्टिंग ऑन द पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी इसका बहुत ज़्यादा रोल है और उसी की वजह से वो हाई हो जाता है। लेट्स नो अबाउट गैस। पाकिस्तान फर्स्ट गैस वॉज डिस्कवर्ड इन 1952 एट सुई बलोचिस्तान। इट इज़ द बिगेस्ट नेचुरल गैस फील्ड इन पाकिस्तान एंड अकाउंट फॉर 6% ऑफ पाकिस्तान गैस प्रोडक्शन। गैस इज वाइडली यूज फॉर डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रियल पर्पजेज। सो स्टूडेंट्स, गैस को पाकिस्तान में सबसे पहले कब डिस्कवर किया गया? 1952 में। वेयर इट इज लोकेटेड? डिस्कवर्ड इन सुई बलोचिस्तान। ओके, स्वीम ऑफ द एरिया, इसलिए सुई नॉर्दर्न गैस, बिकॉज इट इज डिस्कवर्ड फ्रॉम इन सुई। ओके, इट इज द बिगेस्ट नेचुरल गैस फील्ड इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में ये बिगेस्ट नेचुरल गैस फील्ड है एंड अकाउंट्स फॉर 6% ऑफ पाकिस्तान गैस प्रोडक्शन। पाकिस्तान में 6% जो है ये प्रोड्यूस करती है गैस को। और आपको पता है गैस किस पर्पस के लिए यूज़ की जाती है? गैस इज वाइडली यूज फॉर डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रियल पर्पस। डोमेस्टिक कहते हैं घरेलू यूज़ के लिए, और इंडस्ट्रियल कहते हैं ये जो हम इंडस्ट्रीज में गैसेस वगैरह इंडस्ट्रीज को चलाने के लिए जलाते हैं, यूज़ करते हैं। लेट्स मूव टूवर्ड द ऑयल। The Tooth oil field was discovered in Attock in Potohar Plateau of Pakistan, sorry Punjab, in 1961. It became operational in 1964 with the help of Soviet Union. ठीक है, कब डिस्कवर किया गया? 1961 अटक में। इसके अलावा ऑपरेशनल बन गया ये 1964 में। ओके जी, नाउ डियर स्टूडेंट, लेट्स मूव टूवर्ड द टूडेज होमवर्क। योर होमवर्क इज टू रीड दिस चैप्टर एट योर होम डीपली एंड सॉल्व सम क्वेश्चंस। आई हैव प्रिपेयर द क्वेश्चन फॉर यू, प्लीज नोट दैट क्वेश्चन एंड राइट द आंसर ऑफ दोज क्वेश्चन फ्रॉम योर बुक एंड ऑन योर नीट नोटबुक। दिस इज योर होम असाइनमेंट। माय कंट्री पाकिस्तान, योर एक्टिविटी इज क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर वन इज राइट अ शॉर्ट नोट ऑन मिनरल एज एनर्जी रिसोर्सेज। आपने मिनरल्स पे शॉर्ट नोट लिखना है। आप यहाँ से पैराग्राफ दे सकते हैं, सॉरी मिनरल्स एज एनर्जी रिसोर्सेज का ये आंसर है। प्लीज नोट ऑल। लेट्स मूव टूवर्ड द क्वेश्चन नंबर टू। नेम सम प्रीशियस एंड सेमी प्रीशियस स्टोन। आपने कुछ प्रीशियस और सेमी प्रीशियस स्टोन्स के नाम लिखने हैं। आई हैव रिटन फॉर यू, और आपकी बुक पर भी लिखे हुए हैं ऑल दिस इमरल्ड, ऑक्टूबी, इक्वावेरिन, ऑल दीज आर प्रीशियस एंड सेमी प्रीशियस स्टोन्स।
So this is your short question, question number 2. Let's move towards the question number 3. Your question number 3 is also a short question. Where does these stones are found in Pakistan? Gemstone कहाँ पाया जाता है? Emerald mines कहाँ पाए जाते हैं? तो मैंने आगे इनके names लिख दिए हैं. आपने ये short question भी notebook पे लिखना है. Write a short note on gemstones. आपने gemstones पे एक short note लिखना है. Dear student, gemstones का ये paragraph है. आपने इसके ऊपर ये second paragraph आपका answer होगा. This is the answer of question number 4. Gemstones are mined in KPK. ये सारा आप लिखेंगे. मैंने आपको सारा डिटेल में समझा दिया. Let's move towards the next question. And the next question is, write a short note on EIA. EIA next page पर है. Look at here. Where is EIA? This is EIA. According to the United Energy, E for energy, I for information, A for administration. So student, ये paragraph आप अपने next question के answer में लिखेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट डू यू नो अबाउट OGDCL? OGDCL के बारे में आप क्या जानते हैं? प्लीज स्टूडेंट्स काइंडली नोट ऑल दिस क्वेश्चन. OGDCL, दिस पैराग्राफ, ऑयल एंड गैस डेवलपमेंट इन पाकिस्तान. यू कैन टेक द हेल्प फ्रॉम योर बुक. आपने बुक से ज़रूर हेल्प लेनी है और बुक से ही देखकर लिखना है. और यू कैन ऑल्सो ड्रॉ दिस मोनोग्राम OGDCL. ओके, लेट्स मूव टूवर्ड द नेक्स्ट क्वेश्चन. What is the use of gas? Gas का क्या use है? Domestic use और industrial use. आपने ये paragraph लिखना है. और last question जो हमने last paragraph read out किया, कौन सा last paragraph read out किया? Oils के ऊपर. तो आपने oil के ऊपर भी एक short note लिखना है. So dear student, this is your homework. We will inshallah complete this chapter in our next class. It's all about today's. I hope that you have understood today's lecture. If you have any question regarding this lecture, regarding this class, call me at school's number. I'll answer your all queries. Dear students, complete all the tasks that are assigned to you in 2 days and share the picture of your homework on school's WhatsApp number. That's all for today. See you next time. Take care, stay home, stay safe, and Allah Hafiz.